सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू मिनी व्लॉग। ये मैं ही हूँ जो निकल पड़ा था गांव की तरफ। यहाँ मैं ढूंढ रहा था कि कहीं मुझे कोई तो मिल जाए, कुछ तो मिल जाए। तो मुझे मिले मेरे घर वाले जो गांव में रह रहे थे। तो इनसे मिलने के बाद मैं थोड़ी देर और आगे गया तो वहाँ किसी ने अंडी मंडी शंडी चढ़ा के मुझे पेड़ पे चढ़ा दिया और बोला पुलफ्स मार। मैं पुलफ्स जैसे ही मार रहा था तभी मेरा पजामा ढीला होने लगा, इसलिए मैं ऊपर चढ़ के पजामा ठीक करने लगा। पजामा ठीक करते समय मेरा पैर छिल गया। तो मैं एक हाथ से खुजलाने के लिए देखा तो इधर कैमरा लगे हुए खड़ा था। मैं नीचे उतरा। मैं नीचे उतर के किसी ने फिर अंडी मंडी शंडी चढ़ा दी और बोला क्या करके